बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रेहाना फूड सीक्रेट में आपको खुशामदीद कहती हूँ। उम्मीद है आप सब लोग भी खैरियत से होंगे। आज मैं चिकन बिरयानी की बहुत अच्छी सी रेसिपी लेकर आइए। जो चीज़ें इस्तेमाल हुई हैं बिरयानी में मैं दिखाती हूँ। ये 1.5 किलो चिकन लिए मैंने। ये हरा मसाला है, ये दम लगाने में जाएगा। जब बिरयानी को तह लगाएंगे तो ये हरा मसाला जाएगा। ये प्याज है, ये तकरीबन 100 ग्राम के करीब है। और ये टमाटर हैं, ये भी 100 ग्राम के करीब हैं। ये दोनों आधा आधा पाव के करीब हैं। इनको मैं पेस्ट बना लूँगी टमाटर पे। ये दही है, ये आधा किलो है। ये 1.5 किलो चावल हैं। ये गोश्त भगाड़ने में प्याज जाएगी, गरम मसाला, और ये पसाव देने का चावलों का है। ये नमक, तेज़पत्ता और गरम मसाला ये पानी में जाएगा। इनको चावलों को पसाव दिया जाएगा। और ये मसाले हैं जो बिरयानी के मसाले में जाएंगे चिकन में। ये आमचूर पाउडर है, ये बिरयानी मसाला है, कुटी लाल मिर्च है, अदरक लहसुन का पेस्ट है, ये 2 टेबल स्पून के करीब है। ये मैंने 1.5 किलो चिकन लिए। नमक है, पिसा धनिया है, केवड़ा एसेंस है। चले आए, अब हम प्याज को तेल में डालते हैं फ्राई करने के लिए। ये प्याज हमारी फ्राई हो रही है। ये जब हल्की सी पिंक कलर की हो जाएगी तो मैं इसमें गरम मसाला ऐड करूँगी। इधर मैंने पानी रख दिया भगोने में, पतीली में। तेज़पत्ता डाला है, नमक, और ये गरम मसाला। गरम मसाले में मैंने ये बादियान के फूल डाले हैं। जब ये पानी उबलेगा तो मैं इसके अंदर चावल डाल दूँगी। मैंने इसका ढकना ढक दिया है। इधर प्याज हमारी फ्राई हो रही है। अभी हमें प्याज का कच्चापन ख़त्म करना है। ये अभी इसका प्याज का पानी जो है खुश्क नहीं हुआ है। जब पानी खुश्क होगा हल्का सा तो ये फिर ब्राउन होने शुरू हो जाएगी। ये मैं चॉपर में टमाटर और प्याज को ग्राइंड कर लूँगी, क्योंकि चिकन बिरयानी में ये चीज़ें अच्छे से नहीं पक पाती हैं, ना प्याज गलती है। हमें इसका पेस्ट बनाना होता है, तो इसलिए मैं जो हूँ प्याज और टमाटरों को ग्राइंड कर लेती हूँ। ये देखिए हमारी प्याज फ्राई हो गई है। अब इसके अंदर मैं गरम मसाला डालूँगी। ये मैंने गरम मसाला डाला है। ये अदरक लहसुन का पेस्ट डाली हूँ। अब इसको हम अच्छे से भूनेंगे। जब ये अच्छी तरह से हमारा ये भूनने लग जाएगा तो फिर मैं इसके अंदर चिकन डाल दूँगी। ये मैंने चिकन डाल दिया। चिकन के साथ मैं ये सारे मसाले अच्छी तरह से भूनूंगी। ये देखें, ये मैंने चिकन इसके अंदर डाल दी और खूब अच्छी तरह से मिक्स कराएं कि ये अदरक लहसुन और प्याज के अंदर ये चिकन हमारी अच्छी तरह से मिक्स हो जाए, क्योंकि अदरक लहसुन का जो पेस्ट होता है वो बहुत अच्छा सा फ्लेवर देता है चिकन में। इधर हमारा पानी उबल चिकन देखें, ये चिकन हमारी अच्छी तरह से गल गई है। ये वाइट हो गई है। अब हम इसके अंदर मसाले ऐड करेंगे। ये कुटी लाल मिर्च डाल रही हूँ। ये बिरयानी मसाला डाला है मैंने। ये धनिया पाउडर, नमक, हल्दी। अब ये सारे ड्राई मसाले चले गए। मैं इनको चिकन के साथ भूनूंगी। अब टमाटर और प्याज का जो पेस्ट मैंने
ग्राइंडर में पीसा था वो मैंने चिकन के अंदर डाल दिया है। ये हरी मिर्चें हैं, ये भी मैं इसके अंदर अभी ही डाल देती हूँ। चिकन मसाले की हमारी सारी चीज़ें चली गई हैं। अब ये दही आखिर में जा रहा है। ये सारी चीज़ें हमारे चिकन बिरयानी के मसाले की चली गई हैं। अब हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। दही हमारा अच्छी तरह से मिक्स हो जाएगा तो मैं फिर इसका ढकना ढक के इसको तकरीबन 15 मिनट के लिए रख दूँगी, क्योंकि ये इसी पानी में ही चिकन हमारी गल जाएगी। दस से 15 मिनट के लिए मैंने ढकना ढक दिया। अब मैं ढकना हटा के देखती हूँ, पानी हमारा उबल गया है। अब इसके अंदर मैं चावल डालूँगी। 1.5 किलो के करीब चावल है मेरे। जब चावलों में उबाल आने लगेगा तो मैं इसका ढकना ढक दूँगी। ये देखें, खूब अच्छी तरह से इन चावलों को मिक्स करेंगे कि एक एक चावल पानी के अंदर मिक्स हो जाए। ज़रा सा ऑयल डाल दिया है। ऑयल डालने से चावल जो हैं हमारे खिले खिले पकते हैं और इसके अंदर सिरका भी जाता है। आप चाहें तो सिरका भी डाल सकते हैं चावलों में। ये मैंने ढकना ढक दिया है। इधर मैं अपनी चिकन बिरयानी का मसाला देखती हूँ। देखेंगे मेरा चिकन बिरयानी का मसाला अच्छी तरह से गल गया है। ये देखें, चिकन भी तकरीबन गल गई है। अब ये भुनाई होगी इसकी, खूब अच्छी तरह से इसकी भुनाई करेंगे। और ये हमने इमली का पल डाला है, ये आमचूर पाउडर डाला है मैंने, और ये थोड़ा सा मैंने गरम बिरयानी एसेंस मसाला दोबारा डाला है। ये तकरीबन 2 टेबल स्पून के करीब है ये बिरयानी मसाला हमारा। ये मेरा अपना होममेड बना हुआ है। इंशाल्लाह मैं आपको इसकी भी रेसिपी दूंगी कि ये बिरयानी मसाला किस तरह बनाया जाता है। मैंने ढकना ढक दिया। इधर हमारे चावल उबल गए हैं। ये देखें, ये बिरयानी मसाला हमारा तैयार हो गया है। अब मैं इनकी तह लगाऊंगी। ये मैंने ज़रा सा ऑयल में चावलों को ग्रीस कर लिया है, क्योंकि नीचे तेल डालने से ना चावल जो है हमारे नीचे लगते नहीं हैं। ऑयल डाल के मैंने चावलों को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया। अब मैं इसमें चावल डालूंगी। तह लगा रही हूँ चावलों की। पहले चावल जाएंगे, अब ये फूड कलर दर्जे का रंग जाएगा इसके ऊपर। फिर ये थोड़ा सा हरा मसाला डालूंगी। ये टमाटर है, लीमू है, हरा धनिया है, पुदीना है, ये दोनों मिक्स हुआ हुआ है। और ये तली हुई प्याज थोड़ी थोड़ी सी मैं इसके अंदर डालूंगी। अब इसके ऊपर मैं चिकन की लेयर डालूंगी। चिकन मसाला, ये चिकन मसाला है, इसकी मैं लेयर बिछाऊंगी। ये 2 स्टेप में जाएगा मेरा मसाला। ये एक और लेयर जा रही है चावलों की। चावल देखें कैसे खिले खिले हैं। फिर मैं इसकी लेयर बिछाऊंगी। मैंने प्याज डाली है, लीमू है, हरा धनिया, पुदीना है, टमाटर हैं। लीमू डालने से लीमू टमाटर से चावल टूटते नहीं है। फिर मैंने फूड कलर डाला है, दर्जे का कलर। अब फिर मैं एक और चिकन मसाले की लेयर बिछाऊंगी। ये देखें, ये मैंने अच्छे से बिछा दी है। ये अब आखिरी चावलों की लेयर जाएगी। ये 2 लेयर चली गई हैं मेरी बिरयानी में चिकन की। ये 2 उसमें मैंने बनाई हैं, क्योंकि मेरे चावल जो हैं 1.5 किलो के करीब हैं।
हमें टमाटर, हरा धनिया, पुदीना, लीमू, ये सारी चीज़ें इसके ऊपर बिछाऊंगी और केवड़ा एसेंस, क्योंकि केवड़ा एसेंस बिरयानी में बहुत लाजमी डलता है। और मैं इसके ऊपर वो भी डालूँगी, जायफल जावित्री का पाउडर। ये तकरीबन 1 चुटकी के करीब जाएगा, यानी कि 1/4 टीस्पून, क्योंकि जावित्री और जायफल ज़्यादा नहीं डालती हैं, ये थोड़ी सी जाती। अब ये मैंने जायफल जावित्री जो है ये छिड़की है। अभी केवड़ा एसेंस डाला है, अब जायफल जावित्री डालूँगी। ये केवड़ा जी, ये मैंने जर्दे का कलर डाला है। ये जायफल जावित्री ये आखिर में छिड़क रही हूँ। इसका बहुत अच्छा सा अरोमा होता है, इसका बहुत अच्छा सा खुशबू होती है कहना चाहिए। ये मैंने एलुमिनियम फाइल से इसको रैप कर दिया है, क्योंकि इससे ना इसकी स्टीम बहुत अच्छी बनेगी और बहुत अच्छी तरीके से दम खाएंगे चावल। अब मैंने ये ढकना ढक दिया तकरीबन 10 मिनट के लिए। अब 10 मिनट के बाद मैं इसको खोल के देखूंगी कि इसकी क्या कंडीशन होती है, चावलों की, इसकी लुकिंग वाइज कैसे लगते हैं। 10 मिनट हो गए हैं, अब मैंने इनका ढकना हटाया है। फिर इसे थोड़ा सा खोल के देखूंगी कि स्टीम कितनी हद तक बनी है। नहीं, बहुत अच्छी सी स्टीम बन गई है। अब मैं इसको पूरा ही हटा दूंगी। ये देखें, ये शक्ल से कितने अच्छे लग रहे हैं चावल। ये देखें, माशाल्लाह से बहुत अच्छे खूबसूरत लुक ले रहे हैं। अब मैं इनको सबको मिक्स करूँगी। चावल भी खिले खिले से बने हैं। ये बहुत मज़ेदार हमारी चिकन बिरयानी तैयार हो गई है। आप लोग इसको ज़रूर ट्राई करेगा और कमेंट्स करके बताइएगा कि कैसे बनी है। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये चिकन बिरयानी पसंद आई होगी। आप लोग अपने दोस्तों में और फैमिली मेम्बर में भी शेयर करिएगा और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और फेसबुक पेज को लाइक करिएगा। और इंशाल्लाह अपना बहुत ख्याल रखिएगा और बहुत जल्द मैं एक और रेसिपी के साथ आपके सामने आती हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।